राम राम जी। मैं अभी उत्तराखंड के पिथौरागढ़ ज़िले के धातल तहसील से बोल रहा हूँ। तो मैं यहाँ के आपके खूबसूरत नज़ारे दिखा देता हूँ, बहुत ही डेंजरस। ये देखिए, ये तवा घाट है। तवा घाट से ऊपर को यहाँ खेला पड़ता है, खेला ग्राम। यहाँ पर एक बहुत सुंदर सा आश्रम है। ये 108 श्री ब्रह्मानंद स्वामी जी का आश्रम है। आप कभी भी यहाँ आदि कैलाश ओम पर्वत के दर्शन करने आते हैं तो यहाँ आप स्टे ले सकते हैं। बहुत ही सुंदर सा आश्रम है। चारों तरफ सुंदर सुंदर हरे भरे पेड़ है। बाकी ऊपर का नज़ारा देखिए, अभी खेला ग्राम सभा है। और खासकर हमारे ड्राइवर भाई, चौमास के महीने में यहाँ रोड बंद होते रहती है। अगर कभी आप रोड बंद में फंस जाइएगा तो आप आश्रम में शरण ले सकते हैं। खाने पीने की पूरी व्यवस्था रहती है। नमस्कार।